बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक जो है वो भी नींद के हवाले से और नींद खराब करने वालों के हवाले से है। तो मेरे भी ऐसे बहुत से जानने वाले ऐसे दोस्त हैं और ऐसे मरीज भी हैं जो नींद खराब करते हैं। तो इनमें सबसे बड़ा जो मसला आता है वो आता है खराटे लेना। नींद के अंदर खराटे लेना। खराटे क्यों आते हैं, इसकी वजूहात क्या होती है, और खराटे लेने से कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता है या आप किसी बड़ी बीमारी में मुब्तला हैं, ये खराटे की निशानी भी हो सकती है। तो खराटे लेना खत्म भी हो सकते हैं या नहीं हो सकते। तो खराटे जो है नींद के दौरान नाक से आवाज का आना, इसे खराटे कहते हैं। और सांस की रुकावट का बनना खराटों की वजह से होता है। खराटे इस वक्त पैदा होते हैं जब नींद के दौरान आपकी सांस की नाली जुज़वी तौर पर बंद हो जाती है। इस बंदिश की वजह से हवा के गुजरने में रुकावट होती है और गले में वाइब्रेशन होती है और खराटों की आवाज पैदा होती है। तो खराटों और सांस की रुकावट की वजूहात की बात करें तो मोटापा सबसे बड़ी वजूहात है इसकी। इजाफी वजन आपकी सांस की नालियों पर दबाव डालता है। उसके बाद नाक के नाली के अंदर, नाक के अंदर गदूद का बढ़ जाना या गदूद का पैदा हो जाना, या नाक के जो गदूदें हैं उनका बहुत ज्यादा हो जाना, नाक की हड्डी का बढ़ जाना, और उसके साथ नाक की बंदिश, किसी भी वजह से एलर्जी हो सकती है, जुकाम हो सकता है, नाक की साख्त खराब हो सकती है। अल्कोहल और स्पून अदवात जो है उनके लेने से, थकावट की वजह से, उम्र के बढ़ने से भी, और नींद की पोजीशन कमर के बल लेटने से भी खराटे जो हैं ये ज्यादा आते हैं। ये वजूहात सिर्फ आज ही नहीं है बल्कि जिंदगी के मयार को मज़ीद या शदीद मुतासर भी कर सकती है। खराटों और सांस की रुकावट के असरात की बात करें तो खराटों की मामूली समझना एक खतरनाक हो सकता है आपके लिए। इनके असरात न सिर्फ आपकी जिंदगी बल्कि आपकी जितनी भी नींद है उसको भी खराब कर सकते हैं। इसमें दिल की बीमारी का खतरा बढ़ जाता है क्योंकि खराटे लेने की वजह से आपकी जो सांस है वो कम आपके जिस्म में जाएगी, और उस सांस के कम जाने की वजह से आपके ऑक्सीजन कम जाएगा और उसमें हार्ट का प्रेशर बढ़ जाएगा, हार्ट ज्यादा जोर लगाएगा और उसी वजह से आपको हार्ट का मसला आ सकता है। जहनी दबाव और थकन भी हो सकती है क्योंकि नींद पूरी ना होने की वजह से दिन भर थकन महसूस होती रहती है। और याददाश्त और तवज्जो की कमजोरी भी खराटे लेने की वजह से हो सकती है, क्योंकि खराटे तब आते हैं जब मैंने आपको पहले भी बताया कि सांस की नाली में तंगी होती है, ऑक्सीजन ठीक नहीं जाता। जब ऑक्सीजन ठीक नहीं जाएगा तो कार्बन ज्यादा आएगा, तो वो कार्बन बॉडी के अंदर सबसे ज्यादा रिएक्शन करेगा, और रिएक्शन करने के बाद आपके ऑक्सीजन को खत्म करने की कोशिश करेगा, जिसकी वजह से आपका ऑक्सीजन कम होगा और आपके हार्ट पे प्रेशर पड़ेगा, आपके फेफड़ों पे प्रेशर पड़ेगा, और आपके हीमोग्लोबिन पे बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ेगा, और ऑक्सीजन के साथ आपके बहुत से जो और न्यूट्रिएंट्स हैं वो भी जाते हैं, वो भी कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से सबसे ज्यादा सांस की तंगी होती है। और इसके बाद याददाश्त की कमजोरी के बाद अगर बात करें होम्योपैथिक की, तो होम्योपैथिक की कुछ ऐसी मेडिसिन है जो कि खराटों से आपकी जान छुड़वा सकते हैं, जिसमें सबसे बड़ी मेडिसिन है ओपियम। ओपियम एक ऐसी मेडिसिन है जो कि नाक के किसी भी तरह के मसाइल के लिए इस्तेमाल होती है। और उसके बाद लिम्ना मैनर के नाम से एक मेडिसिन है जो नाक की गदूद और अगर नाक की हड्डी का कोई मसला आ रहा है तो उसको हल करके आपको खराटे से जांच करवा सकती है। इसके बाद काली बाइक्रोम है, ये भी बहुत बड़ी मेडिसिन है। बेलाडोना है। कैलकेरिया कार्ब बहुत बड़ी मेडिसिन है अगर मोटापे की वजह से या मैदे की वजह से आपको खराटे आ रहे हैं, और थकावट की वजह से अगर खराटे आ रहे हैं तो फिर आर्निका मोन्टेना है। ये ऐसी मेडिसिन है जो कि खराटों को खत्म कर सकती हैं और खराटों से जान छुड़वा सकती हैं। तो अब देखते हैं कि खराटों से बचने के लिए घरेलू तदाबीर कौन सी होती हैं। सोने की पूरी कोशिश करें और अच्छी पोजीशन में सोएं। वजन कम करें, तंबाकू नोशी और अल्कोहल से परहेज करें। सोने से पहले नाक साफ करें। रात को हल्की और मुतवाज़िन ग़िज़ा इस्तेमाल करें ताकि पेट पे ज्यादा प्रेशर ना पड़े। तो खराटा लेना और सांस की रुकावट एक संगीन मसला है, लेकिन इसका हल मुमकिन है होम्योपैथी के जरिए, जैसे मैंने आपको पहले बता दिया है। उम्मीद करता हूं कि आप ये वीडियो सुन के ये मेडिसिन इस्तेमाल करके अपनी नींद को सुकून अवर कर लेंगे। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।